आज हमारे पास एक कस्टमर लैपटॉप लेके आए हैं जिसकी स्पीड जो है वो बहुत ही स्लो हो चुकी है। मैं नहीं मानता। मानना तो पड़ेगा क्योंकि लैपटॉप जो है हमारा बहुत ही स्लो हो गया। तो 128 GB की SSD लगा देंगे, इसके अंदर इंस्टॉल कर देंगे और बैक कवर जो उसको बंद कर देंगे। इसके बाद में लैपटॉप को पावर देके बूटेबल पेन ड्राइव लगा के इसको सिस्टम को जो है वो बूटिंग करवा देंगे। बूटिंग करवाने के बाद में आप देख सकते हैं जो विंडोज़ के जो होते हैं स्टेप वो फॉलो कर देंगे। उसके बाद में जो विंडो इंस्टॉलेशन हो जाएगी और इसके अंदर जो स्पीड है वो 2 टाइम जो है अपग्रेड हो जाएगी। क्योंकि बिना अपग्रेड किए वजह से ये लैपटॉप जो है हमारे किसी काम में नहीं आ रहा था। कस्टमर को बहुत ही प्रॉब्लम आ रही थी चलाने के अंदर। इसके अंदर जो सॉफ्टवेयर तो वही अपडेट हो रहे थे, लेकिन इसके अंदर जो हार्डवेयर था वो बहुत ही पुराना था। तो अब हमारा सिस्टम जो है वो एकदम रेडी हो चुका है, विंडोज़ इंस्टॉलेशन हो चुकी है। अब हम क्या करते हैं, डिस्क मैनेजमेंट में जाके मैं आपको चेक करवा देता हूँ कि जो हमने 128 GB की SSD लगाई है वो इसके अंदर इंस्टॉलेशन होगी, उसके ऊपर विंडो 10 इंस्टॉलेशन हो चुका है।